بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما الحمد لله الحمد لله خالق الوجود من الأدم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيد الأشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أعوذ بك من عمل الرياء أما بعد جیسا کہ آپ لوگ جانتے ہیں آج یہ غالباً چوتھی نشست ہے استقامت اہمیت فضیلت وسائل اور رکاوٹیں کل ہم نے اختصار کے ساتھ تمہیدی گفتگو سے پہلے سورہ احزاب کے دو نقطے بیان کیے تھے کہ فوز مبین فوز کبیر اور فوز عظیم میں فرق کیا ہے اور ہم نے یہ بھی بیان کیا کہ قول معروف قول قریب اور قول سدید میں فرق کیا ہے اسی طریقے سے ایک چیز جو بار بار ہم خطبات میں سنتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سے ایسے ڈرنا چاہیے جیسے کہ ڈرنے کا حق ہے حق کا تقاتی امام نے مردوی رحمہ اللہ اپنی تفسیر کے اندر بیان کرتے ہیں کہ اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ ہی کی عبادت کی جائے اور اللہ تعالیٰ کے افعال میں اللہ تعالیٰ کی عبادت میں اللہ تعالیٰ کے اسماء میں اللہ تعالیٰ کی صفات میں کسی کو شریک نہ کیا جائے اللہ ہی کی اطاعت کی جائے اور معصیت نہیں کی جائے یعنی اللہ تعالیٰ کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے اور اس میں یہ بھی شامل ہے کہ اللہ رب العزت کی نعمتوں پر شکر ادا کیا جائے نہ کہ انسان کفر کا شکار ہو جائے اور اللہ رب العزت کو ہر حال میں وہ یاد رکھے اور اللہ رب العزت کو کبھی نہ بھولے یہ معنی اور یہ مفاہیم جو ہے حق تقویٰ کے اندر جو ہے داخل ہے دوسری چیز جو کل ہم نے بحث کی تھی کہ فتنہ کہتے کس کو ہے تو کل ہم نے دیکھا کہ فتنہ جو ہے اصل معنی یعنی سونے کو آگ پر پگھلا کرنا خالص سونا اور یہ دور کرنے کے یعنی جو اس کے کثافتیں ہوتے ہیں اس کو دور کرنے کے ہیں اسی سے لفظ جو فتنہ ہے استعمال کے اعتبار سے کئی معنوں میں استعمال ہوا ہے جیسے آزمائش ہے گمراہی ہے عذاب ہے شرک ہے معصیت ہے دین سے دوری ہے یعنی فتنے کا ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ فریب ہے دھوکہ ہے یعنی جو چیزوں کا فتنے کا ذریعہ بننے والی جیسے اب بعض فتنے جیسے زبان کا فتنہ ہے مال کا فتنہ ہے اولاد کا فتنہ ہے عورت کا فتنہ ہے مادیت کا فتنہ ہے قومیت عصبیت کا فتنہ ہے تکذیب کا فتنہ ہے ارتداد کا فتنہ ہے یعنی ظاہر سی بات ہے کہ کن کن فتنوں کی پیشن گوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور فتنوں کے متعلق ایک مومن کا موقف کیا ہونا چاہیے ایک فتنوں میں اس کو کیسے جمے رہنا چاہیے اس کی تیاری کیسے کرنی چاہیے پچھلی نشستوں میں ہم نے بیان کیا دہرانے کی ابھی یہاں پر ضرورت نہیں سمجھتا میں تو اس سے یعنی ظاہر سی بات اس سے اختصار سے اگر ہم سمجھے اس بات کو فتنے سے جو ہے امتحان اور آزمائش کے معنی مراد ہوں گے ٹھیک ہے اب یہاں پر دوسری چیز جو آپ کو یاد رکھنا ہے کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان فتنوں کی پیشن گویا کی ہے محض کیا اس کی یہ وجہ ہے کہ ان کے بارے میں بتایا جائے نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں متنبہ کیا یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بعثت سے لے کر یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے لے کر قیامت تک جب تک جو فتنے آنے والے ہیں اس سے آگاہ کیا ہے متنبہ کیا ہے
अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस जो ये जो पयाम है और जो वसीयत का हासिल ये है कि हर मोमिन आने वाले फितनों से होशियार रहे, और होशियार रहकर क्या करे, अमल साले करे, बल्कि अमल साले करने में वो जल्दबाजी करे, ऐसा ना हो कि फितने में मुबतला हो जाए और अल्लाह रब्बुल इज्जत उसे अमल खैर की तौफीकी ना दे, यानी वो अमल साले से जो है महरूम हो जाए। ये माना है साथी, ठीक है। अब आइए हम किताब को कल जहां हमने रोका था वहां से हम शुरू करते हैं। मुअज्जिज़ मुअज्जिज़ क़ारईन, हम जिस दौर से गुजर रही है फितनों का दौर है, हर चहर जानिब से आने वाले मुख्तलिफ किस्म के फितने ना सिर्फ उम्मत मुस्लिमा बल्कि पूरी दुनिया को अपनी लपेट में लिए हुए हैं। यानी उम्मत मुस्लिमा जो इस्लाम कबूल कर चुकी है और वो उम्मत इजाबा यानी जिनको दावत दी जानी है, वो उम्मत भी जो है फितनों में जो है लिपट चुकी है। शहवत के फितने, शुबहात के फितने, दुश्मनों के गलबे का फितना, मुसलमानों के बाहमी अख्तलाफ के फितने, माली फितने, औरतों के फितने वगैरह वगैरह, पूरी इंसानियत को अपने मजबूत शिकंजे में जकड़े हुए हैं, ठीक है। उसके बाद शेख ने एक शायरी नकल की। शायरी क्या है, समझ अक्ल व दानिश तफक्कुर परेशान के आकर खड़े हो गए हैं हम कहाँ, ये मुस्लिम महल्ला है या हिंदू की बस्ती, बड़े ही बुरे वक्त के दरमियां हम। यानी अब यानी अक्ल परेशान है कि हम आकर खड़े हो गए हैं कहाँ, हम यानी किस मकाम पर आज हम खड़े हैं, कि ये देखकर घरों को देखकर हमें फर्क करना मुश्किल हो रहा है कि ये मुस्लिम महल्ला है या हिंदुओं की बस्ती है, मुशरिकीन की बस्ती है, बड़े ही बुरे वक्त के दरमियान हम। यहाँ पर एक बात मैं ज़िम्नन अर्ज करना चाहूंगा, और बहुत सारे लोग समझते हैं कि शायरी बुरी चीज है। शायरी फी नफ्सी ही बुरी चीज नहीं है। अल्लामा इब्ने क़ुदामा रहमतुल्लाहि अलैह ने अपनी मारूफ तस्नीए मुग़नी के अंदर बयान किया कि इसमें किसी का इख्तलाफ नहीं शायरी के जवाज में, जैसे सहाबा से अहले इल्म से ये बात मरवी है, बल्कि शेख इब्ने बाज रहमहुल्लाह से पूछा गया क्या यह जायज है कि शायरी के जरिए से जो है पैसों को जो है यानी पैसे हासिल करें, शायरी के जरिए से जो है वो जो है माल हासिल करे। तो कहा कि बिल्कुल, अगर वो शायरी जायज है, अच्छी है, और वो मुसलमानों के फायदे के लिए है, और जो शायरी लिख रहा है वो उसको बेचता है और उससे पैसे कमाता है, तो जाहिर सी बात है अगर वो शायरी इस्लामी आदाब के मुताल्लिक हो या जायज उमूर के मुताल्लिक हो, तो जाहिर सी बात है इसमें कोई हरज की बात नहीं है। ये तो इसका हुक्म ऐसे ही है जैसे किताबों का। क्यों साथियों, रद्दुल मुख्तार आप जब पढ़ेंगे तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैदुना काब इब्ने जुहैर रजी अल्लाह तआला अन्हु को एक कपड़ा दिया था। जब सैदुना काब इब्ने जुहैर रजी अल्लाह तआला अन्हु अशार कहे, बड़ा मारूफ कसीदा है, जाहिर सी बात है उसकी इसनादी हैसियत पर मुहक्किकीन उलमा ने बहस की है, लेकिन वो हमारा मौजू नहीं। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाहि अलैह अपनी सुनन के अंदर नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि इमाम मुस्लिम से पहले मैं आपके सामने इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने जो अपनी किताब अदब अलमुफरद के अंदर इसको नकल किया कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तुम कहते हैं अन्न रजुलन औ आराबी यनत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फतकल्ला बिकलाम बयिन फकाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्ना मिन अल बयान फहरन व इन्ना मिन अल शिअर हिकमतन औ कमा कहा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इब्ने अब्बास कहते हैं कि एक शख्स रजुलन औ आराबी एक शख्स या बद्दू आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और फसाहत और बलागत के साथ उसने गुफ्तगू की, समझ में साफ आ जाए। फसाहत उसे कहते हैं, असर हो सुनने वाले पर, बलागत उसे कहते हैं, जैसे अकबर इलाहाबादी ने कहा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तहरीर, उसका आवाज, उसके कलाम को सुनकर क्या कहा, यकीनन बेशक बास कलाम में जादू होता है, इट्स मैजिक, और बास जो है शायरी में क्या होती है, हिकमत होती है। बास शायरियों में क्या होती है, हिकमत होती है, या खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया। बल्कि अमर इब्ने शरीर बयान करते हैं उनके वालिद से कि एक दफा मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे सवार था, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या तुम्हें उमैया इब्ने अबी सल्द की कोई शायरी याद है, तो कहा हाँ, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा तुम उसको पढ़ो। तो मैं जब पढ़ता गया तो अल्लाह के रसूल ने कहा और पढ़ो, तो पढ़ते पढ़ते मैंने 100 अशआर उमैया के जो है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बयान कर दिए। बल्कि बाद रिवायतों में ये रहता है कि उमैया अपने शायरी में जो है क्या था, मुसलमान था। लबीद की भी इसी तरीके से वाक्य आपको मिलता है। अब यहाँ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान मजीद में जिन शोरा की तनकीद की या जिन शोरा की तंबीह की, जैसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कहा वश्शोराउ यत्तबिहुमुल गाबून अलम तरा अन्नहुम फी कुल्ली वादिन यहीमून,
وانهم يقولون ما لا يفعلون الا الذين امنوا، ये हम भूल जाते हैं, الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا। अब आप देखें जब ये आयत उतरी, यानी शोरा के मुताबिक, शोरा वो है जो उनके पीछे तो बहके हुए लोग चला करते हैं, क्या तुम देखते नहीं कि वो हर वादी में भटकते हैं और ऐसी बातें कहते हैं जो करते नहीं है। लेकिन अल्लाह ताला ने क्या कहा, बजुस उन लोगों के जो ईमान लाए और जिन्होंने नेक आमाल किए। इब्ने कसीर और इमाम हाकिम रहमहुल्लाह अपनी मुस्तदरक में अब्दुल्ला रवाहा रजी अल्लाह, क्योंकि बहुत सारे सहाबा बेहतरीन शोरा थे, चाहे वो अब्दुल्ला इब्ने रवाहा हो, काब इब्ने मालिक हो, बल्कि काब इब्ने जुहैर रजी अल्लाह तआला का वाकया मारूफ है कि जब आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आए और अल्लाह के रसूल की शान में आपने जो कसीदा पढ़ा, अल्लाह अकबर, बल्कि यहाँ पर जो उनका जो कसीदा था, एक जो यूनिवर्सिटी है जुडाइक स्टडीज की, ब्रांडिस यूनिवर्सिटी, उसमें एक बाजाबता एक मास्टर थीसिस किया है हुसाम ने। तो वो थीसिस का उनवान है द इम्पोर्टेंस ऑफ काब इब्ने जुहैर बुर्दा टू क्लासिकल एंड मॉडर्न इस्लामिक पोएट्री, सिर्फ उस कसीदे पर, बेहतरीन कसीदा है। जाहिर सी बात है, अब इख्तलाफ है, बाद उलमा शेख उदर शम्स हफिज़हुल्लाह ने उस पर काफी अच्छी तहकीक की कि क्या वो सैदना काब इब्ने जुहैर रजी अल्लाह तआला से साबित है या नहीं। बहरहाल, तो जब वो कसीदा सैदना काब इब्ने जुहैर रजी अल्लाह तआला उन्होंने पढ़ा, तो फौरन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको जो है क्या कहते हैं, अपना जो है अपना लिबास, अपना मुबारक लिबास, सैदना काब इब्ने, अपनी शाल समझे आप, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काब इब्ने जुबैर को हदिया दिया। बहरहाल, तो बेहतरीन शोरा थे कौन, सहाबा। तो सहाबा ने पूछा, परेशान हो गए जब ये आयत नाजिल होते, कहा नहीं, क्या तुमने ये आयत नहीं पढ़ी जो इख्तिताम पर क्या है, इल्ल लज़ीन आमनु वामिलु सालिहाती। तो यहाँ पर शायरी कब मज़मूम है, ये भी बात समझना बहुत ज़रूरी है। शायरी उस वक्त मज़मूम है, शायरी के बाद फवाइद है और उसी तरीके से बाज़ नुकसानात भी है। नुकसानात कब है उसको हम समझें, जैसा कि अगर आप गौर करें, बसा औकात ये चीज़ें मुतलकन जो है हम नहीं पढ़ते, बाज़ क़ुयूद के साथ, बाज़ कवायद के साथ या बाज़ हदूद के साथ हम पढ़ते हैं। अब फ़ायदे देखें, जैसे सैयदना अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला का कौल आपको इमाम हाकिम रहमतुल्लाह और मुतअद्दिद उलूमुल कुरान की किताबों में आपको मिल जाएगा कि कुरान की कोई चीज़ जब हम पर वाज़े ना होती तो हम क्या करते, जाहिली अशार में तलाश करते, इसलिए कि यही शायरी दर हकीकत क्या है, अहले अरब का दीवान है। ये अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला का कौल है। लेकिन ये कब मकरूह हो जाती है साधु, जैसे इमाम बुखारी जो फकीह हकीम उल उम्मत, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने कहा बाब मा यकरहु अन यकून अल गालिब अला अल इंसानी الشعر حتى يسد عن ذكر الله والعلم والقرآن, कि शेर व शायरी इस हद तक, यानी इस हद तक गलबा एक मकरू है कि इंसान को अल्लाह के जिक्र, दीनी तालीम और तिलावत कुरान से रोक, ये चीज है। और उसके बाद हदीस नकल की कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि अगर तुम में से कोई अपना पेट पीप से भर ले तो ये इससे बेहतर है कि उसे शेरों से जो है भर दें। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने किताब अल अदब के अंदर इस हदीस को नकल किया, बल्कि आप जानकर ताज्जुब करेंगे, इमाम दारकुतनी रहमहुल्ला जब आपका जो जमाने तालिब इल्मी था तो उसमें आपने बहुत सारे शायरी मजमुए को हिफ्ज किए थे, जिसमें जो है एक जो है जो हुमेरी का दीवान था उसको आपने याद किया, जिसकी वजह से आप पे शियत का इल्जाम लगा। बाश जैसे गालिब है, अब देखिए बाश शायरी आजकल तो क्या है, शायरी किसका नाम है, आप गौर करेंगे, इब्न हम्माम रहमहुल्ला ने कहा हराम कसम की शायरी वो है जिसमें जो है मुकम्मल जो है वो ऐसे अशआर जो ख्वातीन के मुतालिक कहे जाए, जो है इंसान को गुनाह की तरफ रागिब करे, ये हराम कसम के अशआर। जाहिर सी बात है, ऐसी शायरी या इस कसम के अशआर बिल्कुल जो है हराम है, बल्कि ममनू है, इसकी तरफ इंसान को नहीं जाना चाहिए। लेकिन इसको मुतलकन हराम कहना ये भी क्या है, एक कस्म की हिमाकत है, कम इल्मी है, ठीक है, इस बात को भी हमें समझना चाहिए और ऐसे अशआर से भी हमें आगाह रहना चाहिए। मिसाल के तौर पर बहुत सारे अशआर हमारी जबानों पर आम होते हैं, जैसे गालिब की एक मारूफ शायरी है, बड़ी मशहूर शायरी है, क्या है कि हमको मालूम है जन्नत की हकीकत, लेकिन ये क्या है, आप सोचें, ये जन्नत का इनकार है, नऊज बिल्लाह मिन ज़ालिक। तो ये जाहिर सी बात मैंने समझा, कुछ अहम बातें थी जो आपके इल्म में रखना मैंने मुनासिब समझा।
इन फितनों के असरात से हालात इस कदर बिगड़ चुके हैं कि दीन पर चलना मुश्किल तरीन काम हो चुका है। लोगों के लिए गैर इस्लामी वजह और अकदार पर अमल नागुजेर अम्र बन चुका है। इस्लामी अकायद पर साबित कदम रहना आग पर कदम रखने के हम मानी हो चुका है। इस्लामी इबादत का बजाय लाना और इस्लामी उसूल मामला को अपनाना एक नामुमकिन चीज तसव्वुर की जाती है, जिसका नतीजा ये है कि बहुत से लोगों के नजरियात बदल रहे हैं। इस्लाम पर इस्तकामत को मुसलमानों ने खो दिया। दीन पर साबित कदमी और रुश्द व हिदायत कामों पर पाबंदी बहुत ही ढीली पड़ चुकी है। अब उम्मत मुस्लिमा बैना इस असर में दाखिल हो चुकी है, जिसकी दीन की गुरबत व अजनबियत का जमाना कहा जा सकता है, जैसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी पेशनगोई। अगले सफ़े पर जाएं। पहले ही पेशनगोई कर दी थी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। चुनाचे अब ये देखें, चुनाचे इरशाद नबवी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, इन बैना यदि इसाति फितनन का खिता इल्लैली मुज़लिमी फितनन का खिता इद्दुखान यमूतु फिया अल्ब। अल्ब कहते हैं किसको, दिल को। रजुली कमा यमूतु बदनी युस्बिहु रजुलु मुमिनन व यमसी काफिरन व यमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरन याबियु अख्वामुन खलाकहुम व दीनहुम बिअरदिन मिन अद्दुनिया खलील। कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा क्या, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कयामत से कबल ऐसे फितने जाहिर होंगे जैसे अंधेरी रात के टुकड़े हो, जैसे धुआं के मरगोले हो। मरगोले यानी मरगोले किसे कहते हैं, समझते हैं आप लोग या नहीं समझते? मरगोले असल में जो है फारसी का लफ्ज है, मरगुला। मरगुला यानी घूमा हुआ, यानी बल खाई हुई या पीच दर पीचीस, यानी लच्छा, यानी एकदम क्या कहते हैं उसको, पेचदार, घंगरीला, इसे कहते हैं यानी मरगोला। समझ रहे हैं आप? यानी ऐसे जो है फितने मरगोले हो, इन फितनों के असर से आदमी का दिल ऐसे ही मर जाएगा जिस तरह उसका बदन मर जाता है। इन फितनों के असर से आदमी सुबह को मोमिन होगा लेकिन शाम होते होते काफिर बन जाएगा, शाम को मोमिन होगा और सुबह होते होते काफिर बन जाएगा। कुछ लोग अपने अखलाक व दीन को दुनिया की मामूली पूंजी के इवज बेच देंगे। ये कौन कह रहे हैं साथियों? ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। शेख उसैमीन रहमहुल्लाह रियाजुस सालीहीन की शरह में क्या कहते हैं कि अल्लाह के रसूल मुतनब्बे कर रहे हैं। और ये जो है कि सुबह मोमिन होगा शाम को काफिर होगा, शाम को मोमिन होगा सुबह को काफिर होगा, क्यों? एक दिन के अंदर वो दीन से मुर्तद हो जाएगा। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। क्यों? क्योंकि वो अपने दीन को बेच देगा। और यहाँ पर बेचने से मुराद या दीन को बेचना सिर्फ महज दौलत के लिए नहीं, यानी हर दुनियावी मफाद, चाहे वो दौलत हो, ओहदा हो, शोहरत हो, औरत हो, इख्तदार हो, हर दुनियावी मफाद इसके अंदर शामिल है। शेख इब्ने बाज ने और दीगर अहले इल्म ने भी ये बातें नकल की हैं। जाहिर सी बात है हम हर शरह में नहीं जा सकते, बल्कि यहाँ पर एक चीज जो मैं जरूर आपके सामने जिक्र करना चाहूंगा जो काफी मुफीद है, जिसको शेख रबी हफिजहुल्लाह ने अज़रिया इला बयान मकासिद किताब शरिया के अंदर बयान किया। इसका एक माना ये भी है कि इंसान हक पर हो लेकिन बाद में वो देखें कि वो काफिर बन चुका हो या बिदाती बन चुका हो, ये जिल्लत है। और वो ये कहें कि वो खैर पर है, इल्म पर है, हक पर है, लेकिन वो कुफ्र में मुबतला हो जाए, जिसकी वजह से वो दायरे इस्लाम से खारिज हो जाए। लेकिन बसा औकात ऐसा भी होता है कि वो कुफ्र में मुबतला नहीं होता, वो किस में मुबतला होता है, बिदात में, खुराफात में। तो ये चीजें, यानी सुबह को वो मोमिन होता है और शाम को वो काफिर। इस हदीस पर गौर करें तो चंद बड़े अहम उमूर की तरफ हमारी रहनुमाई होती है। कयामत से कबल बड़े अजीम फितने जाहिर होंगे। ये फितने मुख्तलिफ नौ के होंगे और अपने वजूद व असरात के लिहाज से बहुत ही खतरनाक साबित होंगे। वजूद के लिहाज से इस कदर ज्यादा और पे दर पे होंगे कि इनसे बचना मुश्किल होगा, और असरात के लिहाज से ऐसे शदीद होंगे कि कोई भी शख्स इनसे असर लिए बगैर ना रह सके। अगले सफा पे जाइए, ना रह सकेगा। मज़कूर हदीस में इन फितनों को अंधेरी रात के टुकड़े और पेदर पे उठने वाले धुएं के मरगोलों से तशबीह दी गई, जिससे शायद इस तरफ इशारा है कि अगर किसी जगह एक तरफ सख्त से सख्त अंधेरा हो और दूसरी तरफ सख्त पेदर पे उठने वाले धुएं ने इंसान को आंख की बीनाई को मफलूज कहते हैं पैरालाइज्ड, यानी एकदम जो है फालिज जिसे कहते हैं ना, कर दिया, तो ऐसे शख्स के रास्ता भटक जाने, किसी गड़े में गिर जाने, किसी कारदार झाड़ी में उलझ जाने या किसी दीवार या दरख्त से टकरा जाने की शुबा नहीं रहता। बय्यिना यही हाल इन फितनों के असरात से दुनिया के बाशिंदों का होगा। इस मानी में एक हदीस सैयदना हुजैफा रजी अल्लाह तआला अन्हु से भी मरवी है।
इस मानों में एक हदीस सैदुना हुजैफा इब्ने यमान रजी अल्लाह तआला से भी मरवी है कि क्या कहा सैदुना हुजैफा इब्ने यमान ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि मिन हुन्ना सलासुन ला यकदना यजरना शैयन व मिन हुन्ना फितनुन करिया हिस्सैफी मिन्हा फिगारुन व मिन्हा किबारुन व कमा खाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सैदना हुजैफा इब्ने वो सैदना हुजैफा इब्ने यमान रजी अल्लाह से मरवी है, वो बयान करते हैं कि अल्लाह की कसम अब से लेकर कयामत तक जाहिर होने वाले तमाम फितनों के बारे में मुझे बाकी लोगों के मुकाबले में ज्यादा इल्म है। इसका ये मानी नहीं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो बातें सिर्फ मुझसे बयान की है, ऐसा नहीं, बल्कि जिस मजलिस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितना जिक्र फरमाया था इन फितनों जिस मजलिस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र फरमाया था, इस मजलिस में जो लोग मौजूद थे अब मेरे अलावा इनमें से कोई बाकी नहीं है। चुनाचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन फितनों का शुमार करते हुए फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन फितनों का शुमार करते हुए फरमाया इन फितनों में से तीन फितने सलासुन इन तीन ऐसे होंगे जो किसी को बाकी ना छोड़ेंगे, और उनमें से कुछ फितने ऐसे होंगे जो मौसम गर्मा की हवा के मानिंद होंगे, इन फितनों में से कुछ छोटे होंगे और कुछ बड़े होंगे। जैसे इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी मुस्लिम के अंदर इसको नकल किया। अगले सफ़े पर जाएं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस ताबीर पर गौर करें, कुछ फितने मौसम गर्मा की हवा के मानिंद होंगे, जिसकी तौजीह ये है कि जजीरा अरब में मौसम गर्मा की हवा मौसम सरमा की हवा से चंद वजूहात की बिना पर मुख्तलिफ होती है। यानी क्या कहा कि जो हदीस होंगे वो समर विंड की तरह होंगे, विंटर विंड्स की तरह नहीं। अब समर विंड्स की तरह क्यों होंगे, अब उसकी वजूहात क्या है देखें। अव्वलन देखें, अब यहाँ पर फकाहत देखें। अव्वलन मौसम गर्मा की हवा अमूमन आहिस्ता आहिस्ता चलती है, जबकि मौसम सरमा की हवा में तेजी होती है। इससे शायद इशारा इस तरफ है कि ये फितने एक बार ही नहीं बल्कि आहिस्ता आहिस्ता आएंगे और धीरे धीरे पूरी उम्मत को अपनी लपेट में ले लेंगे। अल्लाह अकबर। दूसरी यानी सना या दूसरी सर्दी की हवा से हर शख्स बचना चाहता है कि इसका जरर वाजे और सबके सामने जाहिर होता है, क्योंकि हर कोई ठंड महसूस कर रहा होता है। लेकिन अगर गर्मी की हवा से इंसान बचने की कोशिश नहीं करता बल्कि उमूमन इस हवा के हुसूल की कोशिश करते हैं, गोया इन फितनों से दूर भागने की बजाय, यानी दूर भागने और बचने की बजाय लोग लालची मक्खियों की तरह इन पर टूट पड़ेंगे। तीसरी बात सालिसन, गर्मी की हवा अमूमन अपने साथ बारीक से बारीक धूल और गुबार लेकर चलती है, बल्कि बसा औकात तो इस हवा के साथ गुबार की ऐसी कसरत होती है कि रास्ता चलना मुश्किल हो जाता है, बल्कि गुबार इस कदर शदीद और बारीक होता है कि दरवाजे और खिड़कियां का जिस कदर मुस्तहकम तौर पर बंद किए जाएं फिर भी वो गुबार घर कमरों में दाखिल हो जाता है। इसका अंदाजा जज़ीरे अरब में रहने वाले लोग बखूबी लगा सकते हैं। फिर चूंकि मौसम गर्मी का होता है, जिसकी वजह से इंसान बंद कमरे में नहीं रह सकता और बाहर धूल और गुबार की इस कदर कसरत होती है कि इंसान बाहर भी खड़ा, अगले सफ़े पर जाए, बाहर भी खड़ा नहीं रह सकता, यानी इस गुबार और हवा से मुतासिर होना एक नागुजेर अमर होता है। बय्यिना यही कैफियत इन अय्याम में फितनों की होगी, बय्यिना फितनों की होगी, किसी भी सूरत में इनसे बचना मुश्किल तरीन काम होगा, यानी इन फितनों से बचना काफी मुश्किल तरीन काम होगा। फिर कहा जो दूसरी बहस नकल की कि फितनों के असर से इंसानी दिल मर जाएगा, जैसा अभी हदीस के अंदर आया कि दिल मर जाएगा जैसे जिस्म मर जाते हैं, यानी जिस तरह इंसानी जिस्म मर जाता है तो सर्दी व गर्मी और धूप व छाव का एहसास इससे छिन जाता है, इसी तरह जब इंसानी दिल मर जाता है तो हक व बातिल, गैरत व बेगैरती और हया व बेहयाई की तमीज खो बैठता है। फिर तो शहवत और ख्वाहिश नफ्स की पैरवी इसका मजहब बन जाता है, इसमें चौपाए में कोई फर्क बाकी नहीं रहता। जैसा कि इरशाद ताला है और हमने ऐसे बहुत से जिन व इंस दोजख के लिए पैदा किए हैं जिनके दिल ऐसे हैं जिनसे नहीं समझते, और जिनकी आंखें ऐसी हैं जिनसे नहीं देखते, और जिनके कान ऐसे हैं जिनसे नहीं सुनते। ये लोग चौपाओं की तरह है बल्कि इनके भी ज्यादा गुमराह यही लोग गाफिल है। इमाम राजी ने वफातुल गैब के अंदर नकल किया, इसकी वजह यह है कि जानवर जब नुकसान को देखता है, आग को देखता है तो भागता है, लेकिन इंसान गुनाह से भागता नहीं, ये समझता है कि उसके अंदर लज्जत है, और गुनहगार जब
कोई शख्स जिस पर शहवत सवार हो, जिस पर जो है ख्वाहिशात की पैरअफराई, तमन हवा, क्या तुमने नहीं देखा उस शख्स को जिसने अपनी ख्वाहिशात को माबूद बना लिया? ऐसा शख्स जब अपनी ख्वाहिशात की पैरवी में लग जाता है तो वो जानवर से भी बदतर हो जाता है। यही वजह है इमाम गजाली रहमहुल्लाह ने बयान किया कि जो इंसान ख्वाहिशात की पैरवी नहीं करता, अगरचा वो गुलाम है, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको हाकिम बना देगा, सल्तनत उसको अता कर देगा। और कोई शख्स अगर ख्वाहिशात की पैरवी करता है, अगर चाह वो मलिका हो, अगर चाह वो मालिक हो, लेकिन उसकी ख्वाहिशात की पैरवी की जिल्लत की वजह से वो गुलाम बन जाएगा। क्या तुमने सूरह यूसुफ नहीं पढ़ा? ये बात इमाम गजाली रहमहुल्लाह ने कही। एक दूसरी हदीस में उसे अक्ल के जाने से ताबीर किया है। चुनाचे सैयदना अबू मूसा अलशरी रजी अल्लाह तआला से रिवायत है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कयामत से कबल हरज होगा। मैंने अर्ज किया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हरज क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कत्ल व गारत गिरी। ये सुनकर बाद मुसलमानों ने कहा, अल्लाह के रसूल, अब भी तो हम अगले सफ़े पर जाएं, अब भी तो हम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अब भी तो हम साल भर में इतने इतने मुशरिकों को कत्ल कर देते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लम फरमाया, ये मुशरिकों के कत्ल की बात नहीं है, बल्कि तुम लोग एक दूसरों को कत्ल करोगे। हत्ता के आदमी अपने पड़ोसी को कत्ल करेगा, अपने चाचाजाद भाई को कत्ल करेगा, अपने करीबी रिश्तेदार को कत्ल करेगा। बाद सहाबा ने इस हदीस को इमाम ने माजा ने सुनन के अंदर, इमाम अहमद ने मुस्तद के अंदर, शकल बानिया सहिया के अंदर सही करार दिया। बल्कि क्या कहा, हमारी क्या क्या अल्लाह के रसूल सम इस जमाने में हमारी अकली क्या हमारे साथ होगी? आप सबने फरमाया, ला नहीं होगी। तुम जो अक्सर अक्सर ज़ालिकल ज़मानी व यक्लफू लहू हबा मिन अन्नासी ला उकूल लहू। कहा, नहीं, इस जमाने के ज्यादातर लोगों की अकलें छीन ली जाएगी, जिसके बाद ऐसे लोग आ जाएंगे जिनकी हैसियत कश्व काशाक की होगी, यानी वो बेवजन लोग होंगे, इनके पास अक्ल नाम की कोई चीज नहीं होगी। तीसरी चीज, दीन से इर्तेदाद या बेदीनी आम होगी। जब फितनों की कसरत और शिद्दत के सबब लोगों के दिल मर जाएंगे, अकलें जाती रहेंगी और आखिरत का खौफ जाता रहेगा, तो लोग दीन हक से दूर होना और सिराते मुस्तकीम से हटना शुरू कर देंगे। कुछ लोग तो बिल्कुल ही दीन को छोड़ देंगे, अगरचा बज़ाहिर इनका शुमार मुसलमानों में होगा, और कुछ सलाह व फसाद की तरफ कुछ सलाह से फसाद की तरफ और दीनदारी से बेदीनी की तरफ मुड़ जाएंगे। इनके यहाँ मारूफ व मुनकर की तमीज खत्म हो जाएगी, हलाल व हराम की फिक्र जाती रहेगी, ख्वाहिशात की पैरवी का दूर दौरा होगा, और इसी चीज की बुनियाद बनाकर किसी चीज को हराम व हलाल किया जाएगा। इसकी मजीद वजाहत सैदुना हुजैफा इब्न यमान रजी अल्लाह तआला की रिवायत से होती है। अगले सफ़े पर जाए। इसकी मजीद रिवायत सैदुना हुजैफा इब्न यमान की रिवायत, सैदुना हुजैफा रजी अल्लाह फरमाते हैं, समीत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकूल, تؤرز الفتن على القلوب كالحصير اودا اودا فاي قلب أشربها نكتت فيه نقطة سوداء وأي قلب أنكرها نكتت فيه نقطة بيضاء حتى تصير على القلبين ألا أبيض مثل الصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض والآخر أسود مربادا كالكوزي مجاقيا لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم। मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि दिलों पर फितने ऐसे ही पेश किए डाले जाएंगे जैसे कि चटाई की बिनाई की तरह, चटाई की बनाई की तरह लकड़ी का तिनका एक करके बनाया जाता है। तो जो दिल भी इन फितनों से सैराब कर दिया जाएगा, यानी जिस दिल ने इन फितनों को कबूल कर लिया और फितनों की रुख में बह गया, इसमें एक सियाह नुक्ता पड़ जाएगा। जिस दिल ने रद्द कर दिया, इसमें सफेद नुक्ता पड़ जाएगा। यहाँ तक कि लोगों के दिल दो तरह के हो जाएंगे, एक दिल सफेद चिकने पत्थर के मानिंद हो जाएगा, जब तक कि आसमान व जमीन बाकी है कोई फितना उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा, दूसरा दिल काला और राख के मानिंद हो जाएगा, और औंधे लोटे के मानिंद हो जाएगा, जो ना किसी नेकी को पहुंचाएगा कि इस पर अमल करे और ना किसी बुराई को बुरा समझेगा ताकि उसे तर्क कर दे, सिवाय इस बात के जिसकी ख्वाहिश इसका दिल करेगा। अल्लाह अकबर। चौथी चीज, दुनिया का हुसूल मकसद बना ले, यानी इन फितनों के असरात से लोगों के बेदीन या दीन हक से इनहराफ का ये आलम होगा। ये आलम, अगले सफ़े पर जाए। ये आलम होगा
कि दुनिया के मामूली फायदे की बस दीन का सौदा कर डालेंगे, लोगों में ख्वाहिश परस्ती और मसलहत पसंदी की वबा आम हो जाएगी, इनकी तमाम दर कोशिश दुनिया के हुसूल के लिए होगी, जैसा कि आज ये सूरत हाल चारों तरफ देखने में आ रही है। अकबर इलाहाबादी ने कहा ना कि नहीं पुरशिद के याद अल्लाह कोई कितनी, याद अल्लाह कितनी है, यही सब पूछते हैं आपकी तनख्वाह कितनी है, देखने में आ रही है। इमाम हसन बसरी रहमहुल्लाह इस माने में एक हदीस बयान करने के बाद फरमाते हैं, अल्लाह की कसम हमने ऐसे लोगों को देखा जो इंसानी सूरत तो रखते हैं लेकिन अक्ल से फारिग है, जिनके जिस्म इंसानों के जिस्म तो है लेकिन फिक्र और समझ से आरी है, इनकी मिसाल आग के पतंगों और लालची मक्खियों की है, सुबह व शाम इनकी कोशिश सिर्फ ये रहती है कि कहीं से 2-4 दिरहम मिल जाए, ये लोग अपने दीन को एक बकरी की इवज बेच देते हैं। अल्लाह अकबर। इमाम अहमद ने मुस्नद के अंदर इसको नकल किया, हजरत हसन बसरी रहमहुल्लाह ये बात अपने जमाने से मुतालिक कह रहे हैं जो खैरुल कुरून का जमाना था, आज की सूरत तो इससे कहीं ज्यादा बुरी है। आज तो सूरत हाल ये है कि जुमा व जमात तो कुर्बान हो जाए लेकिन चंद टुकड़े की लालच में दुकान बंद ना होगी, नमाज रोजा जैसी अहम इबादतें कजा होती तो हो जाए लेकिन ड्यूटी और दुनिया के काम में कमी वाकई ना होने पाए। एक अहम नुकता जो जहन नशीन रखने का है वो ये कि इस किस्म की हदीसें के बयान से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद महज पेशन गोई और कबर देना नहीं, बल्कि उलमा कहते हैं कि इस किस्म के तमाम हदीसों का मकसद तंबीह व तहजीर है कि मेरी उम्मत इस खतरे से अपने आप को बचाने के लिए कोशिश करे, लिहाजा हम में से हर शख्स को गौर करना चाहिए कि ऐसे फितनों के दौर में हमारा किरदार क्या होना चाहिए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में जो हमने समझा है उसे कारईन के खिदमत में रखते हैं, अगले सफ़े में जाए, उसे कारईन की खिदमत में रखते हैं। पहली चीज, अमल खैर के लिए सबकत करे, यानी फितनों के जहूर या इनके जोर पकड़ने से कबल खैर का खजीना है जिस कदर मुमकिन हो जमा कर ले, खजाना यानी अमल खैर करे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जैसे इमाम अहमद इब्न हम्बल अपनी मुस्नद के अंदर, इमाम मुस्लिम किताबुल ईमान के अंदर, इमाम तिरमिजी किताबुल फितन के अंदर नकल करते हैं, बादिरु बिल आमाली फितनन का किताइल लैल अल मुज्लिमी युस्बिहु रजुलु मुमिनन व यमसी काफिरन अव यमसी मुमिनन व युस्बिहु काफिरन या भी उ दीनहु बि अरदिन मिन अद्दुनिया, ऐसे फितने जो अंधेरी रात के टुकड़ों की तरह छा जाए, इनके आने से पहले पहले अमल खैर में जल्दी कर लो, इन फितनों के असरात से एक बंदा सुबह को मोमिन होगा और शाम होते होते काफिर हो जाएगा, या शाम को मोमिन होगा और सुबह होते होते काफिर हो जाएगा, अपना दीन दुनिया की मामूली पूंजी के बस बेच देगा। एक और हदीस में बाज खास खास फितनों से मुतालिक ही हदायत दी गई है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जैसे इमाम अहमद इब्ने हम्बल ने अपनी मुस्नद के अंदर, इमाम अबू दाऊद अत-तयालिसी ने अपनी मुस्नद के अंदर, इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने किताबुल फितन के अंदर रिवायत किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, बादिरु बिल आमाल सित्ता तुलुउ शम्स मिन मग़रिबिहा औ दुकान औ दज्जाल औ दाब्बति औ खासद अहदिकुम औ अमर अल आमती और कमा खाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। 6 चीजें यानी 6 फितने जाहिर होने से पहले अमल खैर में जल्दी कर लो, सूरज के मगरिब से तुलू होने से पहले, धुएं से पहले और दज्जाल के खुरूज से पहले, अगले सफ़े पर जाए, दज्जाल के जो है खुरूज से पहले और दाबतुल अर्ज के निकलने से पहले, हर शख्स के साथ खास मामला यानी मौत मशगूलियत बीमारी वाजिश से पहले, आम मामला जैसे इज्तिमाई वबा आम फितने या क्यामत से पहले, क्योंकि अगर बंदा नासाजगार रहलत पैदा होने से कबल अमल खैर का आदि हो जाए तो इसके फायदे होते हैं। और आज हम क्या करते हैं, ये नेमतों को हम जाया कर देते हैं, नेमतानि मक़बूनुन फीहिमा कसीरुन मिनन्नास अस्सेहतु वल फराह, और कमा क़ाला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था क्या कि 2 नेमतें लोग जाया कर देते हैं, और जन्नत के अंदर भी अहले जन्नत को अगर किसी चीज की हसरत होगी वो यही कि काश जो वक्त हमने जाया कर दिया, काश उस वक्त में हम अल्लाह ताला को याद करते, अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र करते, जैसे इमाम मुंजरी ने तरगीब व तरहीब के अंदर नकल किया, बल्कि इमाम हाकिम मुस्तदरक के अंदर नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचाजात भाई अब्दुल्ला अपने अब्बास रजी अल्लाह को यही नसीहत की कि इस जिंदगी को हयाती का कबला मौती का, सेहती का कबला सकामी का, फराग का कबला शुगली का, गिना का कबला फकरी का, सेहती का कबला सकामी का, कमा खाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गनीमत है सेहत अलालत से पहले, बुढ़ापा जवानी की जहमत से पहले, फरागत मशागिल की कसरत से पहले, फकीरी से पहले गनीमत है दौलत, जो करना है कर लो कि थोड़ी है मोहलत। पहली चीज जो जहां पर बयान की, नासाजगार हालत में वो काम मुश्किल नहीं पड़ता, चुनाचे जो बंदा हालत सेहत में नमाज व जमात का आदी हो जाए, हालत बीमारी में भी इस पर नमाज भारी नहीं पड़ती। इस तरह जो बंदा
फुर्सत के औकात में नवाफिल इबादत का आदी हो जाए, मशगूलियत के वक्त में भी अमल खैर इसके लिए आसान होता है। बरखिलाफ इसके अगर कोई शख्स सेहत व फुर्सत के अय्याम में अमल खैर का आदी ना हो तो मुश्किल व मशगूलियत के अय्याम में जुमा व जमात की हाजिरी और अमल खैर की अदायगी से उसे पहाड़ मालूम होती है। सच ये सच है ये मिसल कि कुल शैन आदा हत्तल इबादा, आदत बन जाने के बाद हर चीज आसान होती है हत्ता कि इबादत की अदायगी भी। दूसरी चीज, साजगार हालात में अदायगी अमल खैर की बरकत से नासाजगार हालात में अल्लाह की मदद होती है। यानी जो बंदा सेहत व फरागत के अय्याम में अल्लाह ताला के हुकूक को नहीं भूलता तो मुश्किल वक्त में अल्लाह ताला इसका साथ देता है। जैसे अल्लाह ताला फरमाता है, फस्कुरूनी अस्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, लिहाजा तुम मुझे याद रखो, मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हें याद रखूंगा, और मेरा शिक्र करो, शिक्र करते रहो और नाशुक्री ना करो। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये बात कुरान मजीद के अंदर कहीं अगले सफ़े पर जाए, और फिर इरशाद नबवी यानी हदीस को नकल किया शेख ने कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहा, तअर्रफ इलल्लाह फिर रकाई यारिफुका फिर शिद्दती, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तुम खुशहाली में अल्लाह ताला को पहचानो, उसे याद रखो तो वो तुझे तंग यानी तंगी अब्दुल्लाह इब्न अब्बास को नसीहत की रजी अल्लाह, तुम वो तुझे तंगी व मुसीबत में पहचानेगा। जैसे इमाम तिरमिजी रहमतुल्लाह ने अबवाब सिफतुल क़ियामा के अंदर इस हदीस को नकल किया, इमाम अहमद ने हम्बल ने मुस्नद के अंदर, शकल बानी ने सहीह जामे के अंदर इसको सही करार दिया। सैयदना यूनुस अलैहिस्सलाम का जिक्र कैर में अल्लाह ताला का क्या फरमान है, फलौला अन्नहु काना मिनल मुसब्बिहीन लबिथ फी बत्निही इला यौमि युबअसून, कि अगर वो तस्बीह करने वालों में से ना होता तो रोज़े कयामत तो ता रोज़े कयामत मछली के पेट में ही पड़ा रहता। गोया इस मुश्किल वक्त में सैयदना यूनुस अलैहि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पर अल्लाह ताला की रहमत का सबब इनसे कबल इनकी इबादत गुजारी थी। तीसरी चीज, अगर बंदा पहले से अमल खैर का पाबंद होता है तो रुकावट पेश आने के बाद भी उसके अमल खैर के अजर का सिलसिला जारी रहता है। इरशाद बारी ताला, इन्ना नहनु नुहयिल मौता व नक्तुबु मा क़द्दमू व आसारहुम व कुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन, बिलाशुबा हम ही मुर्दों को जिंदा करते हैं, हम इनके वो आमाल भी लिख जाते हैं जो वो आगे भेज चुके हैं और वो आसार भी जो पीछे छोड़ गए हैं। इरशाद नबवी है, इजा मरिद अल अब्दु औ सफरा कुतिब लहु मिस्लु मा काना यअमलु मुकीमन सहीहन औ कमा क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इमाम अहमद मुस्नद के अंदर, इमाम बुखारी सही के अंदर, जब बंदा बीमार होता है या सफर पर जाता है तो इस अमल का अजर इसके लिए लिखा जाता है जो वो हालत सेहत व इकामत में करता है। यहीं पर हम अपनी बात को आज रोकते हैं इंशाअल्लाह। कल जो किताब जो मुकदमे का जो अगला हिस्सा है कल हम शुरू करते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है, अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कहने सुनने से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।